दोस्तों, आज हम आपको ऐसी औषधि के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में आपको जानकर बहुत हर्ष उत्पन्न होगा। ये पौधा जो आप देख रहे हैं, ये पौधा अक्सर सभी सज्जनों के घर में उपलब्ध होता है, जो कि इसे आप सभी लोग पहचानते होंगे। इसे माँ लक्ष्मी का भी दर्जा दिया जाता है। इसका नाम आप सभी लोग जानते होंगे। इसे तुलसी के नाम से जाना जाता है। इसमें बहुत ही गुणकारी गुण उपलब्ध होते हैं, जिन्हें जानकर आप बहुत प्रसन्न होंगे। आपकी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें जैसे किसी को नज़ला, खांसी, जुकाम हो जाता है तो उसे इसका पत्तों का प्रयोग करके उसे खांसी, सर्दी, जुकाम और नज़ले में राहत मिलती है। तो आप लोग इसे जानकर इसका प्रयोग करना सीखें, जो कि आपकी सेहत को उन होने वाले नुकसानों से बचाया जा सके और सुरक्षित रखा जा सके। इसीलिए मैं आपके लिए ये बहुत गुणकारी औषधि लेकर आया हूँ, जिसे आप जानकर बहुत उत्तेजित होंगे और इसका उपयोग भी करेंगे। आइए, हम इसे कई तरीके से प्रयोग करते हैं। कुछ लोग इसके पत्ते अपनी चाय के बनाते समय चाय में डालते हैं और उसका जब अर्क चाय में मिश्रित हो जाता है तो उस चाय को पीने से खांसी की बिल्कुल शिकायत नहीं होती है और सर्दी में भी बहुत लाभकारी सिद्ध होता है। तो मेरा सभी सज्जनों से अनुरोध है, कृपया अगर किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो इस पौधे के जूस को निकालकर आप प्रयोग कर सकते हैं।